और मेरे चैनल को सपोर्ट और सब्सक्राइब करो। तो इस डॉग की मदद करो जिससे कि ये खाना खा सके। इसका एक पैर नहीं है। प्लीज़ दोस्तों, देखो कितने आराम से खा रहा है। प्लीज़ दोस्तों, इसकी मदद करो जिससे कि मैं और खाना खिला सकूं। तो ये लंगड़ा डॉगी है, प्लीज़ इसकी मदद करो जिससे इसकी मदद हो सके। मैं इसको खाना खिलाऊंगा और मेरे चैनल को सपोर्ट और सब्सक्राइब करो।